ये देखें सामने बिल्डिंग में इतना बड़ा दरख्त दीवार में उगा है। कुदरत के काम है ये। ना यहाँ को माली है, ना को पानी देने वाला है, लेकिन कुदरत का करिश्मा है। जड़ें सारी दीवार के अंदर है। तसव्वुर करें कि जड़ें ज़मीन में नहीं है, सारी इसकी जड़ें दीवार के अंदर है। इसलिए कहते हैं वही खालक है, वही राज़िक है, वही रिज़्क देने वाला है, जो पत्थर में भी कीड़े को रिज़्क देता है। तो आप इस पौधे की मुनासबत से अंदाज़ा लगा लें कि पत्थर के अंदर ही इसकी जड़ें हैं, बजरी, सीमेंट, रेत, ईंटें, और वहीं से इसकी जड़ों को पानी मिलता है और सरसब्ज़ो शादाब है। चलें, कुदरत के काम है। ये खादम अली रोड है, बहुत तारीखी सड़क है ये। हकीम खादम अली साहब अल्लाह के वली थे। पहले जो हकीम होते थे वो हकीम तो होते ही थे, लेकिन अल्लाह के वली नेक बंदे होते थे। उनकी पुड़ी जो थी उसमें दुआ नहीं होती थी, दुआ होती थी, और जो नेक नीति से खाता था वो शफा पाता था। हकीम खादम अली साहब का मते पे मौसम देखें, बहुत प्यारा है, बारिश का इम्कान है। वैसे तो सियालकोट पाकिस्तान का वाहिद ऐसा शहर है कि जो मैदानी इलाका है, लेकिन एवरेज जो बारिशें होती हैं वो सबसे ज़्यादा वो सियालकोट में। होना तो ये चाहिए था, ये सड़क दो रोइया होती, दरमियान में पौधे लगे होते, खूबसूरती होती, लेकिन शायद कभी किसी की नज़र पड़ जाए इधर। चलें, अगले ब्लॉग तक आपसे इजाज़त चाहूँगा, फिर मुलाकात होगी। दुआओं में याद रखिए। ये सड़क में गड़ा पड़ गया, पाइप नीचे डाले थे, आगे क्या हुआ कुछ पता। ओके, इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह।